क्या आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है? जब भी आप बैठते हैं और खड़े होते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है, या फिर आप अपने पैर मोड़ते हैं तो सीधे करते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है। क्या आपके घुटनों में ग्रीस खत्म हो गई, मूवमेंट खत्म हो गई? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है आपके घुटनों में। अगर आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है तो उसको ठीक करने के लिए मैं आज आपको 5 एक्सरसाइज बताऊंगा। उसको डेली करना है, यानी कि रोजाना हम एक्सरसाइज करेंगे तो घुटनों की कोई भी बीमारी हो, घुटनों में ग्रीस खत्म होना, घुटनों की मूवमेंट खत्म होना, घुटनों में जकड़न होना, या फिर घुटनों की कट कट की आवाज़, तो आइए आज की योग क्लास में घुटनों की कट कट की आवाज़ बंद करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक तो टॉवल अपने पास रखिए, एक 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 किलो के वेट और एक ये रोल ये पास रखिए। इससे हम अपने घुटनों की कट कट की आवाज़ बंद करेंगे। तो पहली एक्सरसाइज आपको क्या करना है, आराम से बैठे बैठे ये रोजाना करनी है, और जितना घुटना मुड़े उतनी करनी है। फिर भी कोई एक्सरसाइज दर्द करे उसको छोड़ देना है। कोशिश करेंगे घुटने को मोड़ने की और मोड़ के सीधा करने की। इस प्रकार से उसको इस प्रकार से करेंगे। करें शुरू। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। शुरुआत में तो 20 बार करनी है, फिर डेली आपको 40 बार करनी है ये। ठीक है, ये पहली एक्सरसाइज, या बैठे बैठे कभी भी कर सकते हैं। ऐसे घुटने लोग हो जाए तो आप ऐसा कर लीजिए, कभी भी कर सकते हैं। जब सुबह सुबह उठते हैं तो उठने से पहले आप अपने बिस्तर पे ऐसा कर सकते हैं। अगर आपके घुटने जाम है, घुटनों में जकड़न है, वो ठीक हो जाएगी। पहली एक्सरसाइज। दूसरी एक्सरसाइज, टॉवल लेंगे, ये नोट कर लो, ये एक्सरसाइज आपके काम आएंगी, और घुटनों की कट कट की आवाज़ के साथ आपके घुटनों का दर्द भी ठीक हो जाएगा। अगर किसी के दर्द है तो, या फिर किसी के कट कट की आवाज़ है, या फिर दोनों है। इस प्रकार से टॉवल लीजिए और घुटनों के बीच में लगाइए, इस प्रकार से बिल्कुल नीचे। ये लगा लिया, पैर हवा में रहेगा पहले तो, फिर ऊपर से नहीं नीचे से पकड़ेंगे, इस प्रकार से दबा लो। अब चाहे पैर को टिका लो, अच्छे से दबा के रखिए और 10 सेकंड का होल्ड। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 पर करना है ये 5 बार कम से कम, फिर बाद में बढ़ा देना। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये रोजाना करनी है आपको। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। आप अपने घर में बैठ के अपने घुटनों की समस्या ठीक कर सकते हैं। बस एक्सरसाइज आपको करनी पड़ेगी, जो मैं बताऊं वो कर लिया करो। दूसरे पैर से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अगर आप पार्क में बैठे हैं, आपके पास ये टॉवल नहीं है, तो आप कैसे करेंगे, जो घुटना मोड़े वही हाथ इस प्रकार से, ये हाथ घुटनों के बीच में दे लेंगे और फिर यहाँ से पकड़ेंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं, दबाइए। 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10। ठीक है, फिर पैर ऊपर करेंगे और फिर नीचे करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इस प्रकार से ये भी हम कर सकते हैं, टॉवल से भी कर सकते हैं और हाथ से भी कर सकते हैं। अब 2 बार इसे करके दिखाते हैं। एक जो पैर वही हाथ नीचे, ऐसे नहीं कि ये तो पैर दे दिया ये हाथ दे दिया, नहीं होगा नहीं। फिर ये इसी हाथ को देंगे घुटनों के नीचे ऐसे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पैर सीधा करेंगे और फिर दबाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ठीक है, 2 एक्सरसाइज हो गई। एक्सरसाइज नंबर 3, अब ये हम वेट ले लेंगे, ये जरूरी है। धीरे धीरे घुटनों का गैप भी खत्म हो जाता है, और जब गैप खत्म होता है तो इसका मतलब घुटनों में ग्रीस खत्म होने लगती है। तो सावधान हो जाइए, अगर आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ आ रही है या फिर हल्का फुल्का दर्द है तो उसको हल्के में ना ले, आज से ही अपनी एक्सरसाइज शुरू कर दो। और इसका कोई उपाय नहीं है। कभी सोचो कि दवाई ले ली आराम मिल गया, नहीं, वो बीमारी अंदर अंदर जा रही है, आपको पता नहीं। दवाई से एकदम से ठीक तो हो गए आपको लगता है कि मेरे तो वैसे दर्द हुआ था और मैं ठीक हो गया, नहीं, वो बीमारी अंदर अंदर फैल रही है, यानी कि घुटनों का गैप खत्म हो रहा है, ग्रीस खत्म हो रही है। और एक दिन फिर ऐसा आएगा कि भयानक दर्द होगा, फिर आप कहेंगे नहीं मैं कल तक तो ठीक था। अचानक दर्द होगा, अचानक नहीं होता। जिस दिन पहली बार आपके हल्का फुल्का दर्द हुआ है उसी दिन से वो बीमारी शुरू हो जाती है, और वो बीमारी धीरे धीरे फैलती जाती है। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते तो कोई इलाज नहीं है। एक्सरसाइज नंबर 3, ये मोमेंट देने घुटनों को, ऐसे नीचे हाथ लगा लेंगे, इस हिस्से को हम जाम करके रखेंगे पीछे वाले को, और पूरा पैर सीधा करेंगे। पैरों को सीधा करने की कोशिश करना, चाहे ना हो तो भी कोशिश करना। ऐसे इस प्रकार से पैर को सीधा करेंगे, पंजा भी बिल्कुल सीधा हो जाएगा। ठीक है, फिर मोड़ेंगे तो ये पंजा अपनी ओर ऐसे हो जाएगा, ये पोजीशन। और मोड़ेंगे तो दबाएंगे। जब हम ऐसे हाथ घुटनों के बीच में लगाते हैं तो इसको दबाना भी है, जैसे हमने टॉवल की एक्सरसाइज की थी ना, दबाने वाली, ये तो अब घुटनों को दबाना भी है। तो इस प्रकार से हम ये एक्सरसाइज करेंगे। करें शुरू। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40। जब ले आएंगे तो अपने आप थोड़ा जोर लगा देना ऐसे। ठीक है, दूसरे पैर से भी। 1 2, ये तो वैसे तो 20 बार ही है, मैं डबल गिन रहा हूँ। नहीं, कैसे करेंगे, जैसे 1 हो गई ना 20 बार, तो ऐसे मैं डबल गिन लेता हूँ आपकी सुविधा के लिए। जैसे ऊपर लेके जाएंगे 1, फिर नीचे लाएंगे 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40। इस प्रकार से हम ये कर लेंगे। नेक्स्ट 3 हो गई। एक बात और नोट कर लो, कोई भी एक्सरसाइज दर्द करे तो जबरदस्ती नहीं करना है, चाहे 4 ही कर लेना आप। अब ये ऐसे हाथ बीच में डाल लिया, इस हिस्से को हम जाम कर लेंगे इस प्रकार से अपने पास हाथ डाल के, ये हो गया जाम। अब अगले हिस्से को हम क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। कैसे? 1 बिल्कुल आराम आराम से, 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। चाहे तो आप इसको ज़्यादा भी कर सकते हैं। 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40। एंटी क्लॉकवाइज वेट बांध के ही करनी है ये। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, धीरे धीरे 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40। जो नहीं कर सकते वो मत करना, ये नोट कर लो। जो कर सकते हैं वो ही करना। दूसरे पैर से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40। एंटी क्लॉकवाइज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40। एक्सरसाइज नंबर 4 हो गई। ठीक है, अब एक्सरसाइज नंबर 5। ये रोल लीजिए और घुटनों के नीचे लगाइए। हमें घुटनों की मांसपेशियां मजबूत करनी है, घुटनों का गैप ठीक करना है, घुटनों की मूवमेंट ठीक करनी है। तो इस वजह से एक्सरसाइज जरूरी है, और बिना एक्सरसाइज ये बीमारी ठीक हो ही नहीं सकती। पैरों को उठाएंगे, तान लेंगे, पैरों को सीधा करेंगे, पंजा आगे की ओर। 1, 2, 3, 4, मेरे साथ करेंगे आराम आराम से। 5, 6, 7, 8, 9, 10, रिलैक्स। ये 10 राउंड करेंगे। शुरू में कम कर लेना, बाद में धीरे धीरे बढ़ा देना। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, डाउन। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, डाउन। चौथी बार। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, डाउन। पांचवी बार। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 10। रिलैक्स। छठी बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। डाउन। सातवीं बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। डाउन। आठवीं बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। डाउन। नौवीं बार 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। जो नए हैं वो 2 बार ही कर लेना, शुरुआत में ज़्यादा मत करना, जिनको आदत पड़ी हुई है वो तो कर लेना। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ठीक है, ऐसे हमने 10 राउंड किए। ये रोल लगा के घुटनों के नीचे ऐसा कर लीजिए। ये 5 एक्सरसाइज हैं। हम क्या करते हैं, हमारे घुटनों में दर्द होता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर साहब कैल्शियम विटामिन वगैरह दवाई दे देते हैं, तो कुछ समय के लिए हमारा दर्द ठीक हो जाता है। फिर ये क्या होता है, घुटनों में जो गैप है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है और हड्डी से हड्डी टकराती है, तो कई बार इसकी भी आवाज़ आती है, कट कट की आवाज़ आती है। तो ये जो 5 एक्सरसाइज मैंने बताई है ये आप कर लीजिए, आपके घुटने बिल्कुल मजबूत हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि कट कट की आवाज़ जाएगी, दर्द भी ठीक होगा, जो गैप की समस्या बनी हुई है वो भी ठीक होगी, पर आपको रोज़ाना एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। 5 कर लीजिए, 4 कर लीजिए, या फिर आप और भी ज़्यादा बड़ा पैकेज करना चाहे तो 10 करना, 15 करना, जो भी एक्सरसाइज करना वो आपकी इच्छा है। पर 5 एक्सरसाइज घुटनों में कट कट की आवाज़ के लिए विशेष मैंने आपको बताई है, ये कर लेना। ठीक है, 1 किलो वेट बांध के कर लेना, रोल नीचे लगा के कर लेना। कोई बात पूछनी है, संपर्क करना है, मेरे सेंटर पे आना है, तो ये नंबर मैंने दे रखी, इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। अगर आपके घर पे समझ में आ जाए तो आप अपने घर पे एक्सरसाइज करें। अगर आप घर पे समझ में नहीं आ रही है, आपकी कोई सही दर्द कर रही है, आपके घुटने की जकड़न बढ़ी हुई है, दर्द ज़्यादा है, तो एक दिन के लिए कभी भी मेरे सेंटर पे आ सकते हैं। मेरे सेंटर का पता है जो हरियाणा में है, नारनौल शहर है, नारनौल शहर में महेंद्रगढ़ रोड, नोनी शेपकरा मोड़ के ऊपर है एडवांस योगा सेंटर, आप कभी भी आ सकते हैं। ठीक है, परहेज सुन लीजिए, अगर आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है, घुटनों में दर्द है, तो खटाई बिल्कुल बंद कर दीजिए और बाई बादी का भोजन भी बंद कर दीजिए। 2 चीज़ें तो ध्यान रखना। और कट कट की आवाज़ आती है, हम सोचते हैं अगर हम चलेंगे तो हमारे घुटने मजबूत हो जाएंगे, हमारे घुटनों की एक्सरसाइज हो जाएगी। चलना घुटनों की एक्सरसाइज नहीं है, मैंने जो एक्सरसाइज बताई है ये है, और भी सारी घुटनों की एक्सरसाइज है, आप वो कर सकते हैं। पर चलने से घुटनों में जो घिसारा है, जो घिस रहे हैं घुटने, वो ज़्यादा घिसेंगे और घुटनों की समस्या बढ़ जाएगी। ऐसे सीढ़ियाँ कम से कम चढ़ने की कोशिश करो। ये 2 तो ये मैंने रोक लगा दी, सैर करना, सीढ़ियाँ चढ़ना, और 2 भोजन के ऊपर, ये 4 परहेज हैं। खटाई वाला भोजन और बाई बादी वाला भोजन, चलने में और सीढ़ियाँ चढ़ने में, ये 4 परहेज मैंने आपको बताए हैं। एक 5वां परहेज है डेली एक्सरसाइज करना। बस ये कर लीजिए, 5 एक्सरसाइज और 5 ही परहेज, आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ बंद हो जाएगी और आपके घुटनों की मूवमेंट भी अच्छी हो जाएगी, और घुटनों में हल्का फुल्का दर्द है या फिर दर्द है वो भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। होगा धीरे धीरे, शॉर्टकट नहीं है। घुटना दर्द में शॉर्टकट नहीं है, जितनी मेहनत करोगे उतना आपका परिणाम मिलेगा, आपको उतना आपको फल मिलेगा। ठीक है, तो रोज़ाना एक्सरसाइज कीजिए। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, आप नए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, मेरा चैनल देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप हमारे सदस्य बन जाएंगे। और जो पहले से मेरे जुड़े हुए मेरे सदस्य हैं वो इस वीडियो को शेयर करेंगे कि घुटनों में कट कट की आवाज़ सिर्फ 5 एक्सरसाइज से बंद करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।